हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल टेक्निकल कैम्ब्रिया में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं, जैसे कि हम कोई भी ऐप खोलते हैं, चाहे नंबर भी डायल करते हैं तो हमारा इसमें से आवाज़ निकलता है, टिक टिक का चाहे टुक टुक का, जो भी आवाज़ निकलता है इसमें से आवाज़ निकलता है। जैसे कि हम कोई भी ऐप भी खोलते हैं, इसमें यहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारा यहाँ पे आवाज़ निकलता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे कोई आवाज़ नहीं निकल रहा है। तो चलिए दोस्तों आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कर दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि रेडमी का मोबाइल है। रेडमी के मोबाइल में रेडमी मोबाइल में यही सेटिंग होता है। तो चलिए दोस्तों रेडमी 4 का मोबाइल है। तो दोस्तों सबसे पहले हमको यहाँ पर सेटिंग पर जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद धीरे से नीचे की ओर जाएंगे स्लाइड करते हुए। दोस्तों एक साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन है, यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद इस तरह स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ये सिस्टम में आएंगे हम। देखिए सिस्टम में बहुत सारे साउंड को चालू और बंद करने के लिए दिया गया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो अगर आप स्क्रीन लॉकिंग साउंड बंद है तो यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं, जिसकी मेरा फ़िलहाल ओपन है। और स्क्रीन शॉट का आपका साउंड बंद है तो यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं, जैसे कि मेरा ओपन है। अगर कोई चीज़ डिलीट करते हैं तो उसमें से आवाज़ निकलती है, अगर वो भी बंद है तो आप यहाँ से चालू कर सकते हैं। दोस्तों जैसे कि मेरा कोई चीज़ खोल रहा हूँ या डायल कर रहा हूँ तो मेरा आवाज़ नहीं कर, जैसे कि मेरा दोनों बंद है। देखिए डायल पैड टोन्स टाइप साउंड, यानी कोई भी चीज़ टाइप करें तो आवाज़ नहीं निकल रहा है, दोनों हमारा बंद है। चलो दोस्तों हम दोनों चालू कर देते हैं। देखिए यहाँ पर भी चालू कर दी, यहाँ पर भी चालू कर दी। अब कोई भी हम बटन दबाएंगे, देखिए हमारा यहाँ पे देखिए आवाज़ कर रहा है। कोई चीज़ देखिए आप खोले तो आवाज़ कर रहा है, देखिए आवाज़ कर रहा है टिक टिक का। देखिए यहाँ पे टिक टिक का आवाज़ कर रहा है। तो दोस्तों यहीं से आप चालू और बंद कर सकते हैं। अगर आपको बंद करना होगा तो जस्ट फिर उसी तरह जाएंगे, स्क्रॉल करते हुए साउंड एंड वाइब्रेशन में जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे सब दिया हुआ है, आप इसको मैनेज कर सकते हैं। यहीं मेरा बंद था तो आवाज़ नहीं आ रहा था। दोस्तों आप लोगों का भी बंद हो गया होगा तो चालू कर सकते हैं, अगर चालू है तो बंद कर सकते हैं। यहाँ से सब कुछ का ऑप्शन दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे देखिए अगर आपका साउंड कम हो गया होगा तो यहाँ से घटा बढ़ा सकते हैं। यहाँ से ये अलार्म का वॉल्यूम है, इसको घटा बढ़ा सकते हैं। ये मीडिया का वॉल्यूम है, इसको घटा बढ़ा सकते हैं। ऑल्सो विब्रेट फॉर कॉल, जैसे कि यहाँ पे हमेशा के लिए अगर आप कॉल को वाइब्रेशन में करना चाहते हैं यहाँ से कर सकते हैं। हमेशा के लिए वाइब्रेशन और साउंड में करना चाहते हैं, जिस साइलेंट मोड में वाइब्रेशन यानी कांपता है मेरा मोबाइल, तो वो भी यहाँ पे चालू कर सकते हैं। जैसे कि मेरा बंद है। जैसे वाइब्रेट टाइप यानी जैसे कि आप टाइप कोई चीज़ करते हैं तो आपका मोबाइल में कंपन होना चाहिए, तो ये मेरा बंद है। आप भी यहाँ से इसको चालू कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट में करके पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।